हेलो माय डियर फ्रेंड्स, व्हाट आर डूइंग दिस ब्यूटीफुल डे? कुछ नहीं कर रहे? चलो मैं फिर दोबारा आपके लिए एक और अमेजिंग फैक्ट लाया हूँ। अपने सैटर्न और जुपिटर तो देखे होंगे, नहीं देखे? अरे यार, सुना तो नाम होगा उनका। ठीक है, तो यूनिवर्स में, पूरे के पूरे यूनिवर्स में वही दो एकमात्र ऐसे ग्रह हैं जिन पर डायमंड रेन होती है, हीरों की बारिश होती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उनके वातावरण में बहुत अधिक कार्बन है और बहुत अधिक कार्बन गैस है। तो जैसे जैसे मौसम का बदलाव होता है, कार्बन पर बिजली गिरती है, वहां पर बिजली बहुत गिरती है और कार्बन अत्यधिक मात्रा में है। तो कार्बन बिजली गिरती है तो कार्बन तुरंत ग्रेफाइट में चेंज हो जाता है, ठीक है ना। तो जैसे ही कार्बन ग्रेफाइट में चेंज होता है, वहां के वायुमंडलीय दबाव के कारण वह डायमंड में चेंज हो जाता है। अगर आपको ये फैक्ट पसंद आया हो और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो ना, तो अपने सारे के सारे दोस्तों के पास पहुंचा दीजिए जो इस फैक्ट को बहुत पसंद करते हैं, अनबिलीव फैक्ट। प्लीज शेयर, सब्सक्राइब एंड कमेंट।